तो इस माशाल्लाह भाई जावेद को मैंने बकरा निकाल के दिया है किसी डेरे से। माशाल्लाह नकोट में अच्छा है। और गली आपको चेक कराऊँ, इसकी गली चेक करो यार, गली चेक करो और सीना देखो माशाल्लाह। कमेंट में माशाल्लाह लाजमी लिखना भाई। सीना चेक करो, अभी दांत में अभी सिर्फ कच्चा खीरा है, धोंदा नहीं हुआ है। इस डेरे से निकाला है भाई के लिए, भाई डॉक्टर जावेद कनौलिया से है माशाल्लाह। व्यूज़ चेक करो, कच्चा ये नकोट फेस देखो तो चलेगा स्टार। अच्छा भाई, कैसा लगा बकरा आपको? सही है माशाल्लाह, ज़बरदस्त बकरा है राजा भाई, फर्स्ट क्लास, ज़बरदस्त। मेहरबानी आपकी, अच्छी चीज़ निकाल के दी है, ज़बरदस्त। मेरी हमेशा यही कोशिश होती है, मेरा जो भी सब्सक्राइबर मेरा दोस्त आता है मैं उससे अच्छी चीज़ निकाल के देता हूँ, चाहे मंडी से निकालूँ चाहे किसी डेरे से निकालूँ। माशाल्लाह माशाल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त।